Okay, Bismillahirrahmanirrahim. So next topic in cardiovascular physiology, that is cardiac cycle. ठीक है जी, इम्पोर्टेंट टॉपिक है। कार्डियक साइकिल के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन द इवेंट अकोरिंग इन द हार्ट, द इवेंट्स अकोरिंग इन द हार्ट ड्यूरिंग one systole and one diastole। प्लीज बात है नहीं यार। दैट इज कॉल्ड कार्डियक साइकिल। अब यहाँ पे वन सिस्टोल और वन डायस्टोल से मुराद ये है वन बीट। देखिए, हार्ट के अंदर कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन साइड बाय साइड होती है। ठीक है, कंट्रैक्शन फेज ऑफ द हार्ट इज सिस्टोल, रिलैक्सेशन फेज ऑफ द हार्ट इज डायस्टोल। कहते हैं कि हार्ट में एक कंट्रैक्शन और एक रिलैक्सेशन के दौरान जो इवेंट्स होती है उसको हम क्या कहते हैं, कार्डियक साइकिल। और हार्ट के अंदर एक कंट्रैक्शन एक रिलैक्सेशन को हम क्या कहते हैं, वन बीट कहते हैं। तो इसके दो डेफिनेशन है फिजियोलॉजी में। कहते हैं कि द इवेंट्स अकरिंग इन द हार्ट विद इन वन बीट, उसको भी कार्डियक साइकिल कहते हैं। और वन बीट से मुराद कंट्रैक्शन एंड ऑफ रिलैक्सेशन है। इसमें हमने यहाँ पे ड्यूरेशन मेंशन करनी है कि एक कंट्रैक्शन और एक रिलैक्सेशन होने में जो टोटल टाइम लगता है दैट इज 0.8 सेकंड। कितना लगता है, 0.8। तो कार्डियक साइकिल नॉर्मली इक्वल टू 0.8 सेकंड। इसमें हमने देखे हार्ट में दो एट्रियल्स और दो वेंट्रिकल है। तो इसमें हमने एट्रियल इवेंट्स भी पढ़नी है और वेंट्रिकुलर इवेंट्स भी पढ़नी है। तो आप लोग सबसे पहले हेडिंग दे दें एट्रियल इवेंट, एट्रियल इवेंट। अब एट्रियल इवेंट्स के अंदर एट्रिया की कंट्रैक्शन भी होगी और एट्रिया की रिलैक्सेशन भी होगी। तो सबसे पहले एट्रियल इवेंट्स के अंदर यहाँ पे तो हम स्टार्ट करेंगे एट्रियल सिस्टोल के बारे में। एट्रियल सिस्टोल, ठीक है। एट्रियल सिस्टोल का मतलब यह है कंट्रैक्शन ऑफ द एट्रियल सेल। और एट्रिया से मुराद लेफ्ट और राइट एट्रियम है। दोनों एट्रिया की कंट्रैक्शन एक टाइम में होती है। तो एट्रिया से मुराद लेफ्ट एंड ऑफ राइट एट्रियम है। यहाँ पे लेके द कंट्रैक्शन ऑफ एट्रिया, कंट्रैक्शन ऑफ बोथ एट्रिया, बोथ एट्रिया which give blood to the ventricle। ये किसको ब्लड देती है, वेंट्रिकल को। ठीक है, यहाँ पे लेके इम्पोर्टेंट पॉइंट, इट कंट्रीब्यूट 10% ब्लड फिलिंग। देखिए, फिजियोलॉजी के अंदर दिस पॉइंट इज रियली इंपॉर्टेंट। कहते हैं कि जब एट्रिया से ब्लड वेंट्रिकल में जाती है उनमें से सिर्फ 10% जो ब्लड वेंट्रिकल को मिलती है वो किस वजह से मिलती है, एट्रियल सिस्टोल। तो फिर 90% कहाँ से मिलेगी वो अभी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, एक्चुअली अगर एट्रिया के अंदर 100 ml ब्लड है तो उसका 90 ml किसी और वजह से मिलती है और 10% उसमें से एट्रियल सिस्टोल की वजह से मिलती है। अभी हम डिस्कस करेंगे। और नेक्स्ट देखिए, इट टेक्स 0.1 सेकंड। कल बताया था ना, जो एट्रियल सिस्टोल है ये कितना टाइम लेता है, 0.1 सेकंड टाइम लेता है। फिर इसके बाद नेक्स्ट देखिए एट्रियल डायस्टोल। जब एट्रिया की कंट्रैक्शन खत्म होगी तो उसकी फिर क्या स्टार्ट होगी, रिलैक्सेशन, जिसको हम क्या कहते हैं, एट्रियल डायस्टोल कहते हैं। एट्रियल डायस्टोल के बारे में लिखें कि इट इज द रिलैक्सेशन फेज ऑफ बोथ एट्रिया। दोनों एट्रियास की जो रिलैक्सेशन फेज है दैट इज कॉल्ड एट्रियल डायस्टोल। और एक्चुअली इसके अंदर क्या होता है, बोथ वेंट्रिकल आर, बोथ एट्रियास आर रिलैक्स। इसमें दोनों एट्रिया क्या होती है, रिलैक्स। तो जब एट्रिया रिलैक्स होती है तो उसमें ब्लड की क्या होती है, फिलिंग होती है। जिसमें लगे इन दिस फेज ब्लड फिलिंग अकर।
फिलिंग होती है। क्लियर है? क्योंकि जब एट्रिया की कॉन्ट्रैक्शन होगी तो ब्लड निकलेगी, इजेक्शन होगी, लेकिन जब एट्रिया की रिलैक्सेशन होगी तो उसमें ब्लड की क्या होगी, फिलिंग होगी। तो ब्लड की जो फिलिंग है एट्रिया के अंदर वो किस फेज में होती है, एट्रियल डायस्टोल में होती है। इसमें नेक्स्ट पॉइंट आप लोगों ने याद रखे, इट टेक 0.7 सेकंड। कितना टाइम लेता है, 0.7 सेकंड। अगर हेल्दी हार्ट की हम बात करें, हेल्दी हार्ट में एट्रियल सिस्टोल इज 0.1 सेकंड, बट एट्रियल डायस्टोल इज 0.7 सेकंड, और इन दोनों की कॉम्बिनेशन कितना होता है, 0.8 सेकंड होता है। तो एक कंट्रैक्शन फेज हम पढ़ेंगे और एक रिलैक्सेशन, जिसको हम 1 बीट कहेंगे, उसको कार्डियक साइकिल कहते हैं। अब यहाँ पे एक पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है कि व्हेन बोथ एट्रिया रिसीव द ब्लड, व्हेन बोथ एट्रियाज receive the blood, due to volume of blood, intra-atrial pressure is rises. Intra-atrial pressure is rises, which leads to opening of mitral valve on left side and tricuspid valve on the right side, and tricuspid valve on the right side। ठीक है जी, दिस पॉइंट इज इम्पोर्टेंट। अब इसको हम एक्सप्लेन करेंगे डायग्रामेटिकली कि इस पॉइंट का मतलब क्या है। लेकिन जब दोनों एट्रियाज ब्लड रिसीव करती है तो जितना ब्लड एट्रिया के अंदर ज़्यादा आएगी तो वॉल्यूम ऑफ द ब्लड ज़्यादा होगा, और जितना वॉल्यूम बढ़ता जाएगा तो एट्रिया के अंदर प्रेशर भी क्या होगा, ज़्यादा। तो इंट्रा एट्रियल प्रेशर इज राइजिंग, और इस ज़्यादा प्रेशर की वजह से आगे फोर्स लगेगी दो वाल्व पे, माइट्रल वाल्व पे और ट्राइकस्पिड वाल्व, और जब वॉल्यूम ज़्यादा होगा तो उसकी वजह से वो वाल्व क्या हो जाएंगे, ओपन, और एट्रिया से ब्लड एक रश के साथ वेंट्रिकल की तरफ जाएगा। क्लियर है? अब यहाँ पे इसकी जो कंसेप्ट है ना, एक डायग्राम के साथ इसको कनेक्ट करते हैं ताकि आप लोग इस डायग्राम को पहले सीख के देखें। हार्ट के अंदर हम डिस्कस करेंगे टोटल हाउ मेनी चेम्बर, 4 चेम्बर। देखें, हाँ, ये डायग्राम इसके साथ ड्रा करें और इस डायग्राम में कुछ इम्पोर्टेंट की पॉइंट है वो नोट कर लें। अगर फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ से, दिस इज राइट एट्रियम एंड राइट ऑफ वेंट्रिकल, ये तो हर एक को पता होना चाहिए कि यहाँ पे ट्राइकस्पिड वाल होता है। कौन सा वाल, ट्राइकस्पिड। फिर लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल, इसके दरमियान क्या होता है, माइट्रल वाल। वेरी गुड, ये दोनों पता है कि नहीं। ट्राइकस्पिड वाल और माइट्रल वाल, इसको हम एवी वाल भी कहते हैं। क्या कहते हैं, एवी वाल, एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल। देखें, राइट एट्रियम से ब्लड राइट वेंट्रिकल में जाएगी और लेफ्ट एट्रियम से ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगी। बात समझ गए कि नहीं? अब इधर देखें, जब दोनों एट्रियाज राइट और लेफ्ट ये रिलैक्स पड़ी है, क्या पड़ी है, रिलैक्स, ये दोनों वाल इनिशियली क्लोज होते हैं। क्या होते हैं, क्लोज। तो व्हेन एट्रिया स्टार्ट देयर डायस्टोल, डायस्टोल का मतलब रिलैक्स, तो बोथ वाल आर ऑफ क्लोज। तो जब ये इंफीरियर वीना केवा और सुपीरियर वीना केवा इसको ब्लड देगी कि नहीं, और यहाँ से पल्मोनरी वेन्स आती है। क्या आती है, पल्मोनरी वेन। तो पल्मोनरी वेन विल गिव ब्लड टू द लेफ्ट एट्रियम, superior vena cava और inferior vena cava will give blood to the right atrium। क्लियर है? अब इस एट्रियम के अंदर ब्लड आती रहेगी, तो ब्लड की जो वॉल्यूम है वो दोनों एट्रिया में क्या होती जाएगी, ज्यादा बढ़ती जाएगी। तो इंट्रा एट्रियल प्रेशर क्या हो जाएगी, ज्यादा। वेरी गुड। जब ये ज्यादा हो जाएगी तो इसकी वजह से लेफ्ट साइड पे इस वाल पे प्रेशर लगेगा, राइट साइड पे इस वाल पे लगेगा। तो ज्यादा प्रेशर की वजह से ये दोनों वाल क्या हो जाएगी, ओपन हो जाएगी, और जब ये ओपन होगी तो लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल को ब्लड देगी और राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल को ब्लड देगी। क्लियर है? अब यहाँ पे ब्लड की वॉल्यूम इनिशियली क्या है, ज्यादा, तो ब्लड की जो फ्लो है नीचे इनिशियली वो तेज होगी कि स्लो, इस स्टेज को कहते हैं रैपिड फिलिंग फेज। तो क्या कहते हैं, रैपिड फिलिंग फेज, कि जो वेंट्रिकल की अब फिलिंग हो रही है वो तेजी से हो रही है, क्योंकि ब्लड ऊपर ज्यादा है
तो ज्यादा जोर की वजह से अब इस तरफ पानी आ रहा है, आपने एक बंद इधर रखा है, फॉर एग्जाम्पल एक बंद है पानी के लिए, आपने पानी को सारा का सारा जमा किया है, आप वो बंद जब टूटेगा इनिशियली ब्लड जो वो पानी है वो जोर से जाएगी क्या नहीं। यहाँ पे अगर ब्लड की वॉल्यूम ज्यादा है तो इनिशियली जो फिलिंग होगी वेंट्रिकल के अंदर वो तेज होगी कि स्लो, इसको कहते हैं रैपिड फिलिंग फेज। और इस रैपिड फिलिंग की वजह से एट्रिया से जो ब्लड किसको आती है, वेंट्रिकल को, वो 70% ब्लड होता है। कितना परसेंट? 70। तो अगर एग्जाम में आ जाए कि 70% ब्लड into the ventricle come in which state of the cardiac cycle, rapid filling phase, ये किस में आती है? रैपिड फिलिंग फेज। अब जरा के लिखना नहीं है। फिर जनाब ब्लड जब 70% वेंट्रिकल में आ जाए तो यहाँ की वॉल्यूम क्या हो जाएगी? कम। फिर ब्लड का जो आना है वो थोड़ा सा क्या हो जाएगा? तो फिर होगा स्लो फिलिंग फेज। फिर क्या स्टार्ट हो जाएगा? स्लो फिलिंग फेज। तो 70% के बाद जो नेक्स्ट 20% ब्लड है वो किस फेज में जाएगी? स्लो फिलिंग फेज में जाएगी। अब यहाँ पे कितना परसेंट ब्लड रहा है? 10। अब ये 10% जो ब्लड है 10% ये इन दोनों वाल को क्या नहीं रख सकती? ओपन, क्योंकि वॉल्यूम कम पड़ गया। अब ये दोनों वाल को क्या नहीं रख सकती? ओपन। तो इस 10% को यहाँ तक लाने के लिए एट्रिया कंट्रैक्ट करेगी। क्या करेगी? एट्रिया। और कंट्रैक्शन ऑफ एट्रिया स्टार्ट तो एट्रियल सिस्टोल होगा। आखिर में क्या होगा? एट्रियल सिस्टोल। और जब एट्रियल सिस्टोल होगा तो वो कितना परसेंट ब्लड देगी? तो ये 100% ब्लड वेंट्रिकल्स को आ जाएगी। अब समझ गए कि नहीं? ये चीज समझना इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है। फिर से मैं बताने लगा हूँ, इसको क्लियर करें। देखिए आफ्टर एमबीबीएस मैंने स्टूडेंट कंफ्यूजन दिया, ठीक है। कहते हैं कि बहुत से सारे पेशेंट आते हैं क्लिनिक के अंदर जिसकी एट्रियस की कॉन्ट्रैक्शन वीक होती है और इसकी जो एट्रिया सेल है वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं होती। तो जहन तो ये कहता है कि जब एट्रिया काम नहीं करेगी तो ब्लड किसको नहीं मिलेगी? वेंट्रिकल। जब वेंट्रिकल को ब्लड नहीं आएगी तो एओर्टा में नहीं जाएगी, तो ब्रेन को नहीं जाएगी। बंदा मर सकता है कि नहीं? लेकिन लोगों का मानना यह है कि जब एट्रिया खत्म हो जाए, कंट्रैक्शन खत्म हो जाए तो ब्लड इधर नहीं आएगी। लेकिन नहीं, फिर भी अगर एट्रिया की सिस्टोल काम ना भी करे फिर भी कितना परसेंट ब्लड आ सकती है? 90%। फिर भी बंदा सर्वाइव कर सकता है। तो एट्रियल सिस्टोल इज नॉट वेरी वेरी इसेंशियल फॉर सर्वाइवल ऑफ द पेशेंट, लेकिन वेंट्रिकल सिस्टोल सर्वाइवल के लिए हमें चाहिए। क्लियर है कि नहीं? फिर से सुन ले, जब दोनों एट्रिया के अंदर ब्लड की वॉल्यूम क्या हो जाए? ज्यादा हो जाए तो सब देखे। अब यहाँ पे एट्रिया डायस्टोल में है कि सिस्टोल में? डायस्टोल में है, रिलैक्स में है। लेकिन वॉल्यूम की वजह से दोनों वाल क्या हो गए? ओपन हो गए। अभी तक एट्रिया ने कंट्रैक्शन नहीं की है। ये जो ओपनिंग ऑफ द वॉल हुई है ये वॉल्यूम ऑफ द ब्लड की वजह से हुई है। अब जब ब्लड की वजह से ये वॉल ओपन हो जाए तो 100 में से कितना परसेंट ब्लड जल्दी आएगा? इसको रैपिड फिलिंग फेज कहते हैं। फिर रिमेनिंग 20% आहिस्ता आहिस्ता आएगी उसका स्लो। तो अब 90% ब्लड तो मिल गया है वेंट्रिकल। अब कितना परसेंट रह गया? अब वो 10% इन दोनों वाल को क्या नहीं रख सकती? ओपन। तो उसके लिए एट्रिया को क्या होना पड़ेगा? कंट्रैक्ट, एंड दैट इज कॉल्ड एट्रियल सिस्टोल। तो अगर एग्जाम में आ जाए कि जब एट्रिया से वेंट्रिकल को ब्लड मिलती है तो उसमें कितना परसेंट ब्लड है जो एट्रियल सिस्टोल कंट्रीब्यूट करती है? ओनली 10% ब्लड। क्लियर है कि नहीं? ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। क्लियर हो गया कि नहीं? अब नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं। अब इधर देखे ना, एक्चुअली इसमें अब वेंट्रिकल जो है ये सिस्टोल में। अब देखे जब यहाँ पे, अब यहाँ पे पॉइंट समझने वाली ये है। अब देखे ये दोनों वाल जब ये 10% ब्लड भी नीचे आ जाए तो ये दोनों वाल क्या हो जाएंगे? हाँ जी, क्लोज हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? क्लोज हो जाएंगे। कौन कौन से वाल? और इन दोनों की क्लोजर से S1 हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी। कौन सा साउंड? S1 हार्ट साउंड। ठीक है क्या नहीं? अब इधर देखें, ये भी याद रखें, हार्ट के अंदर जो वाल्व है इट्स ओपनिंग नेवर प्रोड्यूस साउंड, इट्स क्लोजिंग प्रोड्यूस साउंड। ये जो वाल्व है उसकी ओपनिंग से साउंड प्रोड्यूस नहीं होती, लेकिन जब वाल्व की क्लोजिंग होती है तो उससे साउंड प्रोड्यूस होती है। क्लियर है? अब इधर एक पॉइंट याद रखें। अब ये जो वेंट्रिकल है ये रिलैक्स पड़े है कि कंट्रैक्ट है? हाँ, रिलैक्स है। वेरी गुड। ये क्या है? रिलैक्स है। यहाँ पे पल्मोनरी वाल है कि नहीं? यहाँ पे कौन सा वाल है? और यहाँ पे वेरी गुड एओर्टिक वाल है। बात समझ गए कि नहीं? यहाँ पे पल्मोनरी वाल एंड दिस इज एओर्टिक वाल। अब ये क्लोज है कि ओपन है? ये क्लोज है। बात समझ गए कि नहीं? वेंट्रिकल में ब्लड ज्यादा है कि कम? 100% ब्लड किसको आई है? वेंट्रिकल। और वहां पे ब्लड खत्म हो गई है। तो जब यहाँ पे प्रेशर 0 हो गया तो वाल क्या हो गए? बंद हो गए। अब वेंट्रिकल में ब्लड पूरा का पूरा है,
इसके ऊपर वाले वाल क्या है, क्लोज, आगे वाले वाल क्लोज। तो वेंट्रिकल एक्ट इज अ क्लोज चेम्बर, जिसको ना भी कुछ ब्लड आ रहा है ना उससे ब्लड जा रहा है। बात समझ गए क्या नहीं? फॉर टाइम वाइल वेंट्रिकल के ऊपर वाल भी क्लोज है, और हाँ जी नीचे इस ब्लड के साथ कुछ ब्लड मिल रहा है। हाँ जी, नहीं समझे? जिसको नहीं समझ आई बताए। ओके, आपको नेक्स्ट। ओके, लिखना नहीं है यहाँ पे आप लोगों ने, बिल्कुल नहीं लिखना है। पहले तो समझ ले कि हो क्या रहा है हार्ट के अंदर। कार्डियक साइकिल इज नॉट इजी, ठीक है ना? पहले देखे कि हो क्या रहा है। देखे मैं यहाँ पे एक सिंपल डायग्राम अगर हम देखें 4 चेम्बर हार्ट की ड्रा करें, ऊपर तो क्या होती है, एट्रियाज होती है क्या नहीं, राइट एट्रियम और ये राइट वेंट्रिकल, ये समझ गए क्या नहीं? इधर देखे राइट एट्रियम से जो ब्लड है वो राइट वेंट्रिकल में जाती है, लेकिन यहाँ पे जो वाल्व है दैट इज ट्राइकस्पिड वाल्व। कौन सा वाल्व है? यहाँ पे जो वाल्व है दैट इज माइट्रल वाल्व, ठीक है, और इन दोनों को ए बी वाल्व कहते हैं। क्लियर है? फिर यहाँ पे ये जो वाल्व है दैट इज पल्मोनरी एंड दैट इज इन दोनों को सेमिलुनर वाल्व कहते हैं। क्या कहते हैं? सेमिलुनर। ये हम पढ़ेंगे अभी, ठीक है? पहले बिल्कुल सिंपल रहे। देखे हार्ट जब एट्रिया की कंट्रैक्शन रिलैक्सेशन होगी, वेंट्रिकल की भी होगी। बात समझ गए क्या नहीं? इस एट्रिया को, राइट एट्रिया को ऊपर से जो ब्लड आती है वो सुपीरियर वीना केवा और इसको इंफीरियर वीना केवा, ठीक है? आप लोग ये भी समझेंगे ना, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है? और यहाँ से पल्मोनरी वेन्स के जरिए, किसके? क्योंकि यहाँ से पल्मोनरी आर्टरीज निकलती है, वो लंग्स में जाती है ना, और फिर लंग से पल्मोनरी वेन्स इधर आती है। बात समझ गए कि नहीं? अब सारे के सारे इधर फोकस करें लास्ट मर्तबा, ठीक है? ये जो दोनों एट्रियाज है इसकी सेल रिलैक्स है, और जब रिलैक्स होगी एट्रिया की सेल तो उसको एट्रियल डायस्टोल कहते हैं। अब अगर एक चीज रिलैक्स है तो उसकी सरफेस एरिया ज्यादा होगी कि कम? ज्यादा, तो उसमें ब्लड आएगी। इसलिए जो ब्लड की फिलिंग है वो किस फेज में होती है? डायस्टोल में होती है। अब जब ये दोनों रिलैक्स है तो उसमें दोनों साइड से ब्लड आ रही है कि नहीं? और जब ये रिलैक्स होते हैं तो इनिशियली ये दोनों वाल क्या होते हैं? क्लोज होते हैं। क्या होते हैं? क्लोज होते हैं। अब ये ब्लड ले रहे हैं तो ब्लड आहिस्ता आहिस्ता क्या हो रहा है? ज्यादा हो रहा है। एक वक्त आएगा कि जब ब्लड बहुत ज्यादा आ जाए तो इनसाइड द एट्रियम प्रेशर क्या हो जाएगा? ज्यादा, क्योंकि वॉल्यूम ऑफ द ब्लड बढ़ गया है। तो वॉल्यूम ज्यादा की वजह से जब एट्रिया की प्रेशर बढ़ जाए तो आगे इस वाल पे प्रेशर लगाएगी क्या नहीं? और इस वॉल्यूम ऑफ द ब्लड की वजह से लेफ्ट साइड पे माइट्रल वाल ओपन हो जाएगा क्या नहीं? और राइट साइड पे ट्राइकस्पिड वाल ओपन होगा। बात समझ गए क्या नहीं? तो इस साइड पे जब ये वाल यूं ही ओपन होगा, यहाँ पे तो ब्लड क्या है? ज्यादा, तो वो सडन ज्यादा स्पीड के साथ किसको जाएगी? वेंट्रिकल में जाएगी। बात समझ गए? तो इनिशियली जो ब्लड स्पीड के साथ एट्रिया से किधर जा रही है? इसको रैपिड फेलिंग फेज कहते हैं। क्या कहते हैं? रैपिड फेलिंग। और वो कितना परसेंट ब्लड आएगा? इसका मतलब कि एट्रिया से हमने अभी जो ब्लड दोनों एट्रिया से लिया है वो कितना परसेंट है? इन दोनों का कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ। क्लियर है? फिर ब्लड जब 70% इधर आया तो कितना परसेंट रह गया? 30। अब ब्लड की वॉल्यूम कम हो गई है तो जाना भी क्या है? स्लो। तो फिर 30 का 20% ब्लड किस फेज से जाएगा? स्लो फिलिंग फेज से जाएगा। अब कितना परसेंट रह गया? बहुत ना होने के बराबर, बहुत कम। अब वो 10% इतना ज्यादा वॉल्यूम नहीं है जिस पर ये दोनों वाल क्या रहे? ओपन रहे। तो उस वॉल्यूम को निकालने के लिए एट्रिया क्या करेगी? कंट्रैक्ट करेगी, जिसको एट्रियल सिस्टोल। तो 10% ब्लड एट्रियल सिस्टोल के जरिए जाएगा। अब यहाँ तक समझ गए कि नहीं? अब इधर देखे, शाबाश, इधर देखे, बहुत इंपॉर्टेंट। अब सारा का सारा 100% ब्लड किसके पास है? दोनों वेंट्रिकल के पास। अब ये वाला वाल भी क्या है? क्लोज है, और ये भी, क्योंकि वेंट्रिकल रिलैक्स पड़े हैं। बात समझ गए? ब्लड लिया है उसने। अब ये दोनों एट्रिया खाली हो गए कि नहीं? जब यहाँ का प्रेशर कम हो जाए तो ये वाल ओपन रह सकते हैं? नहीं, तो ये क्या हो जाएंगे? क्लोज हो जाएंगे। ये क्या हो जाएंगे? क्लोज हो जाएंगे। और इसकी क्लोजर से कौन सा साउंड आएगा? S1 हर्ट साउंड आएगा। अब समझ गए कि नहीं? अब यहाँ पे एक एमसीक्यूज आ रहे हैं। अब ये दोनों वेंट्रिकल ब्लड से भरे हुए हैं कि नहीं? हाँ, ये खाली है और ये भरे हुए हैं ब्लड से। ऊपर दोनों वाल क्या है और आगे दोनों वाल। तो इस वॉल्यूम के साथ कुछ अब ऐड हो रहा है? नहीं। और इस वॉल्यूम से कुछ लीक कर रहा है। इसका मतलब कि वेंट्रिकल एक्ट इज अ क्लोज चेम्बर। ऊपर भी क्लोज है और आगे भी क्लोज है। इस वॉल्यूम ऑफ द वेंट्रिकल को एक नाम देते हैं आईएसओ का मतलब सेम। इसको कहते हैं आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन।
इसको क्या कहते हैं? अब मैं बता रहा हूँ क्यों। आईएसओ का मतलब कि ये वॉल्यूम में चेंज अभी नहीं आने वाला, सिमिलर वॉल्यूम है, और इस वॉल्यूम पे अब वेंट्रिकल क्या स्टार्ट करेगा, इसको आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन कहते हैं। और ऐसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन में दोनों वेंट्रिकल के अंदर जो लोड होता है ब्लड का वो अराउंड अबाउट 100 ml होता है। कितना होता है? 100 ml। और इसका मतलब ये है ये वो लोड है ब्लड का जिससे अभी वेंट्रिकल ने क्या करना है, कंट्रैक्ट। इसको प्री लोड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्री लोड कहते हैं। अब बात समझ गए क्या नहीं? अब वेंट्रिकल इधर देखे, वेंट्रिकल रिलैक्स पड़े थे ना, रिलैक्स, और उसने ब्लड ले लिया। अब वेंट्रिकल ने क्या स्टार्ट करना है, कंट्रैक्शन। इसी वॉल्यूम पे इसके साथ ना ऐड होगा ना डिलीट होगा, इसी वॉल्यूम पे उसने क्या स्टार्ट करना है, जिसका नाम आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन है। जब आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन स्टार्ट हो जाएगी तो इस वॉल पे आगे प्रेशर लगेगी क्या नहीं? तो लेफ्ट साइड पे कौन सा वाल ओपन होगा, एयोर्टिक। राइट साइड पे पल्मोनरी। तो लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड एयोर्टा में जाएगी, राइट वेंट्रिकल से ब्लड पल्मोनरी आर्टरी में जाएगी। जब ये सारा का सारा ब्लड निकालेगी ज्यादा से तो इसका ब्लड कम रह जाएगा क्या नहीं? और ये इतना कम रह जाएगा कि इन दोनों वाल को ओपन हो नहीं रख सकेगी, तो ये क्या हो जाएंगे, क्लोज हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? क्लोज। और इसकी क्लोजर से जो साउंड आती है वो S2 हार्ट साउंड होगी। क्या होगी? S2 हार्ट। हाँ, अब इधर देखे, इसमें जो 1 फॉर एग्जांपल इधर देखे 140 से लेके कितना ml ब्लड था, 180। मिनिमम हम 140 लेते हैं। तो वेंट्रिकल जितना चाहे मर्जी करे, जोर से कंट्रैक्ट करे, ये सारा का सारा ब्लड नहीं निकाल सकता, हाफ निकालेगा। तो जब ये पीक पे ब्लड निकालेगा 40 का, कितना ml निकाल सकेगा, तो कितना रहेगा? अब इधर देखिए 70 ml स्टिल इसमें रहा है कि नहीं, इस और 70 ml बाहर गया है ना, तो ये तो सिस्टोल में चला गया, अब ये वेंट्रिकल में रहा। अब ये वेंट्रिकल कंट्रैक्शन के बाद किस में जाएंगे, डायस्टोल में जाएंगे। किस में जाएंगे? डायस्टोल में जाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है। जब ये डायस्टोल में जाएंगे तो ये डायस्टोल का मतलब रिलैक्स होंगे ना, तो वाल क्या हो जाएंगे, क्लोज। और ऊपर भी क्या है, क्लोज। अब इस 70 ml पे वेंट्रिकल ने अपनी क्या स्टार्ट करनी है, इसको आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन कहते हैं। बात समझ गए कि नहीं? 140 इज आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन, बट 70 ml इज आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन होता है। बात समझ गए कि नहीं? अब इधर देखें, जब वेंट्रिकल में ब्लड इनिशियली आई थी मिनिमम कितना था, और उस पे हेवीली क्या किया, कंट्रैक्ट, तो ब्लड जोर से निकलेगा कि नहीं? इसको कहते हैं रैपिड इजेक्शन। इसको क्या कहते हैं? ब्लड का बाहर जाना, इसका रैपिड इजेक्शन। और इसके बाद थोड़ा सा ब्लड स्लो जाएगा तो उसको हम स्लो इजेक्शन। तो वेंट्रिकल 2 फेजेस में ब्लड अयोर्टा को देती है। इनिशियली ब्लड तेजी से जाएगा, उसका नाम रैपिड इजेक्शन है। बाद में थोड़ा सा स्लो जाएगा तो उसका नाम स्लो इजेक्शन है। जब ये 70 ml ब्लड दोनों साइड पे निकालेगा तो उसके बाद वेंट्रिकल क्या स्टार्ट करेगा, रिलैक्सेशन। फिर दोनों वाल क्या हो जाएंगे, क्लोज। और इससे कौन सा साउंड आएगा, S2 हार्ट साउंड आएगा। बात समझ गए कि नहीं? S2 हार्ट साउंड आएगा। और ये क्या होगा, ये सेम वॉल्यूम पे रिलैक्स करेंगे तो उसका नाम आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन होगा। अब बात समझ गए कि नहीं? अब इधर इसके अंदर कुछ ट्रिक्स है, मैं बताने लगा हूँ कि क्या है। ये थ्योरी से ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप लोग इसको कंसेप्चुअली समझ लें कि इसका मतलब क्या है। अब देखिए, कार्डियक साइकिल में एट्रियस के अंदर भी इवेंट्स हो रहे और वेंट्रिकल के अंदर भी। अब देखिए, एट्रियल इवेंट्स के अंदर एट्रियल डायस्टोल था कि नहीं? एट्रियल डायस्टोल कितना सेकंड था, 0.7। एट्रियल जो सिस्टोल है वो कितना है, 0.1 सेकंड। ठीक है। फिर आखिर में आता है वेंट्रिकुलर डायस्टोल, 0.5 सेकंड होता है। क्लियर है कि नहीं? 0.5। और वेंट्रिकुलर सिस्टोल 0.3, क्योंकि दोनों से 0. क्या आना चाहिए, 8 आना चाहिए। बात समझ गए कि नहीं? अब देखिए, आसान पॉइंट की तरफ जा रहे हैं। जब फॉर एग्जांपल एट्रिया की, जनाब एट्रिया देखे, जब एट्रिया की कंट्रैक्शन होती है, क्या होती है, एट्रियल सिस्टोल होता है, एट्रियल या एट्रियल डायस्टोल को लेते हैं। यहाँ से टाइम हम स्टार्ट करते 0.1 से लेके इस तरह 0.7 और फिर 0.8 में जाएंगे। क्लियर है? जब एट्रिया फॉर एग्जांपल एट्रिया की कंट्रैक्शन होती है, एट्रियल सिस्टोल होता है, तो कितना सेकंड होता है, 0.1 सेकंड होता है। एट्रियल सिस्टोल 0.1। उस टाइम पे वेंट्रिकल क्या होते हैं, रिलैक्स होते हैं। जब एट्रिया कंट्रैक्ट होती है तो वेंट्रिकल, तो 0.1 सेकंड
पे वेंट्रिकल क्या होगी, रिलैक्स। तो इसका 0.1 इसके साथ मैच होगा कि नहीं। इसका डायस्टोल कितना है यार, देखे अब घड़ी की सेकंड है ना, उस सेकंड में एटिया भी काम करेगी और वेंट्रिकल में, ये नहीं यार इस सेकंड में एटिया काम करे तो वेट करे, दूसरे सेकंड में वेंट्रिकल करेगा। इसका मतलब ये टाइम कोरेस्पॉन्डिंगली मैच होता है एक दूसरे के साथ। बात समझ गए कि नहीं। मैं कहता हूँ यार हार्ट में एटिया ने क्या किया, कॉन्ट्रैक्ट। अभी घड़ी में सेकंड हो गया 0.1, एटिया कॉन्ट्रैक्ट हुआ, तो उसी टाइम वेंट्रिकल में भी कुछ होगा कि नहीं, तो उसी टाइम वेंट्रिकल रिलैक्स रहेगा। बात समझ गए। वेंट्रिकल की रिलैक्सेशन सेकंड्स कितने हैं, तो उनमें से जो 0.1 सेकंड है वो किसके साथ मैच करेगा, एटियल सिस्टोल के साथ मैच करेगा। बात समझ गए कि नहीं। या इस तरह आसान बनाते हैं, एटियल की डायस्टोल लेते हैं, ये कितना होगा 0.1 से लेके 7 तक होगा कि नहीं। एटियल डायस्टोल 0 पॉइंट किधर तक होगा, 7 तक। जब एटिया डायस्टोल में है, बात समझ रहे कि नहीं, एटिया किस में है, डायस्टोल, तो ये तो रिलैक्स है ना, तो वॉल्यूम बढ़ता जा रहे बढ़ता जा रहे, और ब्लड इस तरह आएगा नीचे के नहीं, तो ये भी किस में है, रिलैक्स में है। उस टाइम किस में है, रिलैक्स में है। अब क्वेश्चन ये है, अब ये मिली सेकंड्स की बात होती है, तो इसका ये डायस्टोल चल रहा है कि नहीं, क्या चल रहा है, डायस्टोल कितना सेकंड, और ये कितना चलाएगा 0 पॉइंट से। अब इधर देखे तो 0.5 तक जब हम आएंगे, 0.5 तक, बात समझ गए कि नहीं। इसने रहने 0.7, लेकिन वेंट्रिकल डायस्टोल कितना है, तो इसका 0.5 सेकंड इसके 0.5 के साथ मैच होगा कि नहीं। अब कितने ये ज्यादा हो जाएगा, हाँ जी वेरी गुड। तो जब ये 0.2 बढ़ जाएगा तो इसकी डायस्टोल, तो फिर अभी तक 0.2 तो चलेगा ना मजीद, और इसका क्या स्टार्ट होगा, कॉन्ट्रैक्शन। तो सिस्टोल तो 0.3 है, तो इसके पहले 0.2 इसके साथ मैच होगा, तो इसका कितना रह जाएगा, और वो एटियल सिस्टोल के साथ मैच हो जाएगा। बात समझ गए कि नहीं, वो किसके साथ मैच हो जाएगा, एटियल सिस्टोल के साथ। ये समझना ठीक है ना, आसान नहीं है, क्लियर है कि नहीं, है इसमें ट्रिकी चीजें है, देखे बहुत ट्रिकी है, और है फर्स्ट ईयर की बात है, ठीक है ना, ये सारी फिजियोलॉजी है। कहने का मतलब ये है, इधर देखे कुछ जहन में है कि नहीं, ओके इधर देखे बस बात है नहीं, इधर देखे 0 पॉइंट हमने टाइम को मैच करना है। कार्डियक साइकिल का मतलब यह है कि वो इवेंट जो एट्रिया वेंट्रिकल दोनों में कितने सेकंड का हो, 0.8। ये नहीं कि एट्रिया अलग 0.8 देगी और वेंट्रिकल अलग, फिर तो 1.6 आएगी। कार्डियक साइकिल इज 0.8 सेकंड फॉर बोथ एट्रियाज एंड वेंट्रिकल। ये बात समझ गए, ये समझ गए कि नहीं, ये कि एट्रिया कितना टाइम लेगा, वेंट्रिकल। एट्रिया की जो डायस्टोल है वो कितना सेकंड चलेगा, बिल्कुल आसान करते देखिए 0.7। जब एट्रियल डायस्टोल 0.7 सेकंड लेगा ना, तो एट्रियल डायस्टोल में ब्लड लेगा कि नहीं। जब वॉल्यूम बढ़ेगा तो ब्लड नीचे जाएगा कि नहीं। वेंट्रिकल भी किस में है, डायस्टोल। सिर्फ टाइम को देखिए, वेंट्रिकल डायस्टोल कितना टाइम लेगा यार, जब इसने डायस्टोल स्टार्ट किया 0.1 सेकंड, 0.2 इस तरह जाएगा, तो वही टाइम इसका भी लगेगा ना। तो 0.7 का इसके साथ कितना मैच हो जाएगा, 0.5, तो इसका कितना बढ़ जाएगा, कितना रह जाएगा, और ये तो खत्म हो जाएगा ना। जब ये खत्म होगा तो वेंट्रिकल की क्या स्टार्ट होगी, सिस्टोल, और वो कितना है 0.3। तो फिर इस 3 का कितने हिस्से इसके साथ हो जाएगा, तो इसका कितना बढ़ जाएगा, और ये तो एट्रियल डायस्टोल चल रहा है, अभी एट्रियल क्या रहता है, सिस्टोल, और वो कितना है, तो ये सारा मैच 0.8 आता है। अब समझ गए कि नहीं, हमने इसकी मैचिंग करनी है, क्लियर है कि नहीं। तो एट्रियल डायस्टोल, मैं आखिर फिर एक दफा रिपीट करता हूँ, एट्रियल डायस्टोल इज हाउ मच सेकंड, अब लास्ट मर्तबा है, ठीक है ना, बार बार नहीं। एट्रियल डायस्टोल इज, तो उसी टाइम वेंट्रिकल डायस्टोल कितना लेगा, तो यार 0.5 सेकंड इसके साथ मैच होंगे कि नहीं, तो इसका कितना रह जाएगा 2, तो 0.2 तो रह गया। अब जब वेंट्रिकल डायस्टोल 0.5 पे खत्म होगा तो वेंट्रिकल क्या स्टार्ट होगा, वो 0.3 है ना, तो 0.3 का 0.2 इसके साथ मैच होगा, तो फिर ये खत्म हो जाएगा, तो एट्रियल क्या होगा, सिस्टोल, वो कितना है, और ये कितना रह गया है, तो ये मैच 0.8 आ गया कि नहीं। तो देखिए इसमें एट्रियल डायस्टोल, एट्रियल ventricle diastole, so the event that is occurring in the heart during one systole and one diastole, which take how much time,
ये जो 0.2 रहता है, इधर देखे ना, इधर देखा, बात सुने, ये कहीं और चला गया, ठीक है ना, इधर इधर देखे, मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ, 0.7 में एटीएल, बस बस बस, एटीएल डायस्टोल क्या है 0.7। अब इधर देखे ना, बात है नहीं, एटीएल डायस्टोल 0.7, उस 0.5 वेंट्रिकल क्या है, डायस्टोल है। तो एटीएल डायस्टोल इसके साथ कितना मिल जाएगा 0.5 के लिए, तो वेंट्रिकल डायस्टोल यहाँ पे खत्म हो जाएगा। तो वेंट्रिकल की सिस्टोल स्टार्ट होगा। तो जब ये सिस्टोल स्टार्ट करेगा तो इनिशियली डायरेक्ट सिस्टोल ये नहीं होता कि डायरेक्ट वो ब्लड निकालेगा, आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन होगा। क्या होगा, आइसो, तो वो भी कंट्रैक्शन का मतलब क्या है, सिस्टोल। उसी सिस्टोल के दौरान जो 0.2 सेकंड इसका टाइम रहता है, उसमें वो रिमेनिंग 20% ब्लड दे जाएगा वेंट्रिकल को। इसका मतलब ये है कि वेंट्रिकुलर सिस्टोल के साथ इसका 0.2 आएगा कि नहीं, तो जब इसके साथ ये 0.2 मिलेगा तो इसका कितना रह जाएगा 1, और वो एटीएल सिस्टोल के साथ रहेगा। इसमें कोई इतना डिफिकल्ट नहीं है, देखे, इसमें अपने आप को डिफिकल्ट ना बनाए, हमने एट द एंड ये करना है कि दोनों की मैचिंग 0 पॉइंट क्या लानी है, 8 लानी है, ठीक है। अब एक और एमसीक्यूज की तरफ जाते हैं, ठीक है ना। एमसीक्यूज ये है, ये सारा मैथमेटिक्स है, ठीक है, जिसकी वजह से आप लोग मेडिकल में है, ठीक है। यहाँ पे हाँ जी, S1 साउंड प्रोड्यूस, अब बस अपने अपने थ्योरी छोड़ दे। S1 साउंड प्रोड्यूस एट विच फेज ऑफ, ये भूल जाए, ये भूल जाए, इंपोर्टेंट नहीं है, भूल जाए, जब वक्त आएगा सर पे जोर आएगा खुद बहुत याद कर लोगे, ठीक है ना। ओके जी, बस बस, एट विच फेज ऑफ द कार्डियक साइकिल देयर इज S1 हार्ट साउंड प्रोड्यूस, ये कौन बता सकता है, एक मिनट है, हाँ, एटीएल डायस्टोल। अकॉर्डिंग टू हिम कि कार्डियक साइकिल में S1 हार्ट साउंड तब आएगा जब एटीएल डायस्टोल होती है, जो इसके साथ स्टार्टिंग ऑफ एटीएल डायस्टोल, ओके, क्लोजिंग होगी। पहले तो आप लोग ये ध्यान में रखें कि साउंड इज ऑलवेज प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजिंग ऑफ द वॉल, ठीक है। अब ये कब हुई थी ये क्लोजिंग, ये ध्यान में आप जरा रखें, शाबाश, हाँ, देखिए, जिसको आंसर पता है कॉन्फिडेंट बताए ताकि सबको समझ आए और कंफ्यूजन ना हो। बस एक मिनट सबर, आप बताए पहले, एक मिनट आप बताए। अकॉर्डिंग टू हिम कि वेंट्रिकल सिस्टोल जब स्टार्ट हो जाए, हाँ, एटीएल डायस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल, हाँ, नहीं पता, नो आइडिया, उस सद में से अभी तक बाहर नहीं आए, ठीक है ना। हाँ जी, नेक्स्ट, हाँ, एटीएल डायस्टोल। अब इधर देख यार, ये सारे एमसीक्यूज है यार, देखे, फॉर एग्जांपल इधर देख यार, दिस इज फॉर एग्जांपल अ हार्ट, यहाँ पे विच वाल, दिस इज ट्राइकस्पिड, और ये क्या है, जो बातें करेगा उसको समझ बिल्कुल नहीं आएगा, ठीक है ना, इसको समझने की कोशिश करे यार। इधर देखे, दिस इज ट्राइकस्पिड वाल एंड दिस इज माइट्रल वाल। अब इधर देखे, जब दोनों एट्रियाज ब्लड ले रहे होते हैं तो ये दोनों वाल क्लोज होते हैं और एट्रिया की डायस्टोल चल रही होती है, उसी टाइम वेंट्रिकल भी क्या होते हैं, रिलैक्स होते हैं, ऐसा है कि नहीं। अब जब ब्लड यहाँ पे बहुत ज्यादा हो जाए तो फिर यहाँ पे इंट्रा एट्रियल प्रेशर क्या हो जाएगा, ज्यादा, और वो आगे प्रेशर लगा के दोनों वाल को, तो कौन सा साउंड आएगा, कोई नहीं आएगा। ओपनिंग ऑफ द वाल डजंट प्रोड्यूस साउंड, ठीक है ना, सारे S1 कह रहे हो, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखे, ब्लड नीचे आ गई ना इस तरह, तो ये यहाँ पे ब्लड क्या हो गया, बिल्कुल खत्म, रैपिड फिलिंग, स्लो फिलिंग, फिर एट्रिया की कंट्रैक्शन हो गई। जब ब्लड पूरा का पूरा आएगा, अब यहाँ पे अयोर्टिक वाल क्लोज है, पल्मोनरी वाल क्लोज है। अब इधर देखे ना, अब सारा का सारा ब्लड किसके पास है, वेंट्रिकल। अब यहाँ पे ब्लड खत्म हो गई, तो ये दोनों वाल, अब ये इंपॉर्टेंट है, जब ये दोनों वाल क्लोज हो जाएंगे तो उससे कौन सा साउंड आएगा, S1। अब हमने कार्डियक साइकिल की जो S1 साउंड है वो वॉल्यूम से रिलेट करना है। अब वॉल्यूम किसके पास है,
एट्रिया के वेंट्रिकल, वेंट्रिकल, लेकिन ये ऐसा वॉल्यूम है अब जिस पे वेंट्रिकल ने क्या करना है, कंट्रैक्ट करना है, लेकिन इस वॉल्यूम के साथ कुछ ऐड और डिलीट हो नहीं होता क्योंकि ऊपर वाल भी क्लोज है और हो। इसका आंसर होगा आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन फेज। ये किस में होता है, आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन फेज ऑफ द हार्ट। क्लियर है? जब आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन होगी तो ऊपर से जो एट्रिया है उसकी डायस्टोल स्टार्ट हो जाएगी। इसको एट्रियल प्री डायस्टोलिक फेज, डायस्टोल से थोड़ा सा पहले, डायस्टोल अभी स्टार्ट नहीं है, स्टार्ट होने वाली है, इसको प्री डायस्टोलिक फेज ऑफ द एट्रिया कहते हैं, लेकिन आंसर होगा आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन ऑफ द वेंट्रिकल। बोथ नहीं आ सकते। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट। हाँ जी, S2 हर्ट साउंड कब आएगा, ये कौन बता सकता है? प्रोड्यूस इन विच फेज ऑफ कार्डियक साइकिल? हाँ जी, वेरी गुड, आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। एक चीज नहीं है, इधर देखे ना, एक मिनट यार, बात जो करते हैं इसका मतलब वो लोग ज्यादा अंडरस्टैंड करते हैं ना, फिर मैंने क्वेश्चन करने हैं रैंडम से, ठीक है ना? इधर समझने की कोशिश कर, इधर देखे, अब ब्लड सारा का सारा किसके पास है, वेंट्रिकल। अब इसने आगे ओपन करने एयोर्टिक वॉल और पल्मोनरी, तो जब ब्लड बाहर सारा निकलेगा तो वॉल्यूम ऑफ द ब्लड इन द वेंट्रिकल क्या हो जाएगी, कम। तो इसके बाद ये दोनों वॉल क्या हो जाएंगे, क्लोजर ऑफ पल्मोनरी और एयोर्टिक वॉल प्रोड्यूस S2, S2 हार्ट साउंड। अब यहाँ पे कुछ वॉल्यूम अभी है कि नहीं, 70 ml, इसके ऊपर दोनों वाल क्या है, क्लोज, और इसके आगे भी क्लोज, और इसके क्लोजर से तो साउंड आई है। अब इस वॉल्यूम पे वेंट्रिकल ने क्या स्टार्ट करनी, रिलैक्सेशन, डायस्टोल। तो आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन में कौन सा साउंड आता है, S2 हार्ट साउंड आता है। अब बात समझ गए कि नहीं? इस कहाँ पे, कौन सा, ये वाला? हाँ हाँ, ठीक है, ये S2 हार्ट साउंड है। ये कौन सा है, बात सुने, ये S2 है। तो यहाँ पे मेन पॉइंट याद रखे, जो देखे फिर सुन ले, when ventricle are full of blood it will create pressure on semilunar wall। तो जब ब्लड बाहर निकलेगी ना दोनों से, तो कितना ml ब्लड रह जाएगा, 70। अब ये नहीं निकाल पाएगी वेंट्रिकल, लेकिन सेव। अब एक और पॉइंट, इस सेमिलुनर वॉल को ओपन रखने के लिए एमसीक्यू याद रखे, मिनिमम ब्लड कितना होना चाहिए, 80 ml। कितना, 80। जब 80 ml से ब्लड ड्रॉप हो जाए ना, ड्रॉप, तो ये दोनों वॉल ऑटोमेटिकली क्या हो जाती है, शट अप हो जाती है, क्लोज हो जाती है। उसकी क्लोजर से क्या आती है, S2। अब ये वो वॉल्यूम है जिस पे वेंट्रिकल क्या स्टार्ट करेगी, रिलैक्सेशन, और तब हमें कौन सा साउंड सुनने को मिलेगा, S2। तो S2 हर्ट साउंड की जो ड्यूरेशन है वो आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन है। वो क्या है, आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। तो मेरे ख्याल में इनमें से एक क्वेश्चन आप लोग को पक्का आएगा एग्जाम में, कि S1 हर्ट साउंड कब आती है, S2 हर्ट साउंड। S1 heart sound in a cardiac cycle we heard on stethoscope in isovolumetric contraction phase, और जो S2 heart sound है वो isovolumetric relaxation phase में आती है। बस ये दो पॉइंट्स आप लोगों ने याद रखने हैं। अब ये देखें, एट्रियल सिस्टोल हो गया कि नहीं, अब सुन ले, पहले एट्रियल डायस्टोल हुआ कि नहीं, उसमें कितनी फेज थे, 3, रैपिड फिलिंग फेज, स्लो फिलिंग फेज, एट्रियल सिस्टोल। तो डायस्टोल भी हुआ, सिस्टोल भी हुआ, इसमें ओपनिंग ऑफ द वॉल भी हुआ और क्लोजिंग ऑफ द वॉल। फिर वेंट्रिकल डायस्टोल भी हुआ, वेंट्रिकल सिस्टोल भी हुआ, रैपिड इजेक्शन, स्लो इजेक्शन, आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन, आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, ओपनिंग ऑफ द सेमिलुनर वॉल एंड क्लोजिंग ऑफ द। ये जितने भी चीजें हमने पढ़ी है ना, ये हार्ट के अंदर 0.8 सेकंड में, कितने में, 0.8। तो आप लोग इमेजिन करें कि 1 मिनट में फिर कितने टाइम होगी। तो 0.8 सेकंड में कि जितने एट्रियल इवेंट और वेंट्रिकुलर इवेंट हमने पढ़े, इन सब को हम क्या कहते हैं, कार्डियक साइकिल कहते हैं। और ये टोटली कितना टाइम लेता है, 0.8 सेकंड। इनमें से की एमसीक्यूज मैंने यही दो समझाने थे, ये याद रखें, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पढ़े, हार्ट साउंड पढ़ते हैं। देखिए, टाइम क्या है, टाइम क्या है, 11।
आगे पढ़ाओ। ओके, जब हम कितने लेते 72, तो इसका जो रेंज है वो 60 से लेके 100 है, लेकिन हम एवरेज 72 लेते हैं, तो वो 74 भी हो सकता है, 75 भी हो सकता है, ठीक है। अगर किसी का हार्ट रेट 80 है वो भी नॉर्मल है, 65 भी नॉर्मल है। ब्रेडिकार्डिया इज डिक्रीज देन 60 और टेकिकार्डिया मोर देन 100 होता है, तो उसका एवरेज 72 टू 75 सकता है, लेकिन वैसे हम फिक्स जो है वो 72 लेते हैं, ठीक है जी। ओके, इसमें देखिए हार्ट साउंड को देखें। हार्ट साउंड में सबसे पहले याद रखें कि sounds in the heart physiologically produce due to closure of valve, closure of valve, ठीक है। That is S1 and S2. S3 sound is sometimes physiological, but in some cases it is pathological. देखिए S1 S2 always physiological, लेकिन जो S3 हार्ट साउंड है ये कुछ कंडीशन में फिजियोलॉजिकल होते हैं, कुछ में पैथोलॉजिकल होता है। बट S4 हार्ट साउंड ऑलवेज पैथोलॉजिकल, वो क्या होता है, पैथोलॉजिकल होता है, ठीक है। S4 हार्ट साउंड हमेशा क्या होता है, पैथोलॉजिकल होता है, ठीक है। अब हार्ट साउंड से जो क्वेश्चन आते हैं इसकी मैकेनिज्म क्या है, देखिए यहाँ पे एक टेबल ड्रा करें और उस टेबल के अंदर इसके एमसीक्यूज को हल करेंगे। यहाँ पे लिखे साउंड और यहाँ पे लिखे मैकेनिज्म। अगर हम S1 की बात करें, ये प्रोड्यूस होता है क्लोजर ऑफ एवी वाल्व से, किस वाल्व से, एवी वाल्व, विच इज कंटेन माइट्रल वाल्व एंड ट्राइकस्पिड वाल्व। एवी का मतलब एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व, तो एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व कितने हैं, दो, माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड। तो माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व की क्लोजर से जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको क्या कहते हैं, S1। हमें फिर दोबारा नहीं लिखता कि इट इज बेस्ट हार्ट एट आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन फेज, लेकिन इसमें हमें सुनने को मिलता है आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन। इट हार्ट एज लूप, ये हमें किस मतलब सुनने को मिलता है, लूप, LUB, ये हमें स्टेथोस्कोप पे लूप की शक्ल में इस आवाज में सुनाई देता है, ठीक है, और आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन फेज में आता है। फिर इसके बाद लिखे S2, हाँ जी बताए, क्लोजर ऑफ, वेरी गुड, सेमी ल्यूनर वाल्व, ठीक है। तो सेमी ल्यूनर वाल्व इज अ एयोटिक वाल्व एंड अ पल्मोनरी वाल्व, और it is best heart is isovolumetric relaxation phase, and its heart is loop. Its heart is loop, DUBB। तो loop का मतलब ये है S1 and S2, ठीक है। अगर आप लोग आज जाकर देखें तो YouTube पे दे दे कि हार्ट साउंड एनिमेशन और फिर हैंड फ्री लगाए और उसको थोड़ा सा सुन ले, तो वो बताएगा लूप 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 का मतलब ये है कि एक जगह पे सेकंड के अंदर दोनों वाल्व ऊपर क्लोज होते हैं और मिली सेकंड में नीचे दोनों वाल्व क्लोज होते हैं। तो एयोटिक और पल्मोनरी लूप की आवाज देता है, और लूप मीन माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड वाल्व होते हैं। ये जो पल्मोनरी वाल्व है और एयोटिक वाल्व, इसको जब सर्जन ने इनिशियली देखा तो इन वाल्व की जो शक्ल है दैट लुक लाइक हाफ मून शेप, किस तरह दिखते हैं, हाफ मून शेप, इस चीज को सेमी-लूनर वाल्व कहते हैं। सेमी का मतलब क्या है, हाफ, और ल्यूनर मीन मून, so these both valves look like half moon shape, therefore it is called a semilunar valve, ठीक है। अब लेके S3, हाँ जी,
Anyone can tell me how S3 is produced? It is due to a rush of blood. When strike with the walls of ventricle, ऐसा है ना, walls of ventricle that produce S3. S3 heart sound याद रखे, ये क्लोजर ऑफ द वॉल की वजह से प्रोड्यूस नहीं होता, बल्कि रश ऑफ द ब्लड या रैपिड फिलिंग ऑफ द ब्लड की वजह से प्रोड्यूस होता है। अब देखिए इसका एक मैकेनिज्म मैं बताता हूँ। फॉर एग्जांपल दिस इज अ हार्ट, ठीक है, इधर प्लीज देखें, दिस इज विच वॉल? माइट्रल वॉल एंड दैट इज ट्राइकास्पिड वॉल। इधर देखें, जब यहाँ पे ब्लड बहुत ज्यादा हो जाए, वॉल्यूम बढ़ जाए, तो फिर वो ब्लड तेजी के साथ वेंट्रिकल में आएगी क्या? नहीं। अब अगर एक बंदा है वो कर रहा है स्ट्रीनियस एक्सरसाइज, क्या कर रहा है? स्ट्रीनियस एक्सरसाइज, या एक बंदा है जिसकी फीवर है, टेम्परेचर क्या है? इंक्रीज है, या एक बंदा है वो एंजाइटी का शिकार है, एंजाइटी, इन सब कंडीशन के अंदर हमारी जो ब्लड सर्कुलेशन है वो क्या हो जाती है? ज्यादा। इसका मतलब अगर एक बंदा रिलैक्स स्टेट में बैठा है और एक बंदा दौड़ रहा है, तो दोनों की सर्कुलेटरी डायनामिक सेम है क्या डिफरेंट है? डिफरेंट है। जो बंदा बैठा है उसकी हार्ट फीलिंग कम है क्योंकि उसकी बॉडी की डिमांड कम है, जो बंदा दौड़ रहा है उसकी बॉडी डिमांड ऑफ ज्यादा है। तो हार्ट इन कंडीशन के अंदर फीलिंग ऑफ द हार्ट क्या होगी? ज्यादा। जितना ये ज्यादा होगी उतना तेजी के साथ ब्लड आएगा कि नहीं, और रश ऑफ द ब्लड की वजह से ये ब्लड जब तेजी के साथ आकर एम्प्टी वेंट्रिकल की किसको स्ट्राइक करेगी? वॉल को स्ट्राइक करेगी, जिससे जो साउंड आते हैं उसको क्या कहते हैं? S3 हार्ट साउंड कहते हैं। तो रैपिड फिलिंग ऑफ द ब्लड। अब आप लोग कहोगे कार्डियक साइकिल में भी रैपिड फिलिंग थी कि नहीं, लेकिन 70% ब्लड पे इतना साउंड नहीं आता कि हम उसको सुन सके। ये तब होता है जब सर्कुलेशन की लेवल नॉर्मल से क्या हो जाए? बढ़ जाए, वो इस कंडीशन में होता है। इसका मतलब यह है कि दिस इज फिजियोलॉजिकल S3। अब एक बंदा दौड़ रहा है, उसकी हार्ट रेट कुछ और है, एक बंदा बैठा हुआ उसकी हार्ट रेट कुछ और है। तो एक्सरसाइज, एंजाइटी, फीवर के अंदर अगर S3 सुनने को मिले, दैट इज फिजियोलॉजिकल। ये न्यूनेट्स में भी होता है, बच्चों के अंदर भी होता है, ठीक है। लेकिन एक और कंडीशन याद रखे, इधर देखे, हार्ट का वो लेयर जो मसल से बना है मायोकार्डियम होता है। क्या होता है? मायोकार्डियम। एक कंडीशन हम पढ़ेंगे बाद में, उसका नाम है डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी। ये नाम सुना है? डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी। अब इधर देखिए, इसका मतलब क्या है? ऐसा एबनॉर्मेलिटी हार्ट के अंदर जिसमें मस्कुलर लेयर इन्वॉल्व हो जाए और वो बियॉन्ड द लिमिट डायलेट हो जाए। क्या हो जाए? जब वेंट्रिकल डायलेट हो जाए तो वो इस वॉल को स्टिच करेगी कि नहीं? जब ये वॉल को स्टिच करेगी तो वॉल की डायमीटर ज्यादा होगी कि कम? ज्यादा। तो ब्लड की वॉल्यूम ज्यादा आएगी कि कम? तो उसमें भी स्ट्राइकिंग इफेक्ट ज्यादा होगी कि नहीं? तो S3 हार्ट साउंड जिस पैथोलॉजिकल कंडीशन में हमें सुनने को मिलती है उसका नाम डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी है। ये हम पैथोलॉजी में पढ़ेंगे। तो अगर एक बंदा दौड़ रहा है उसमें S3 है, नॉर्मल है कि एबनॉर्मल? ये नॉर्मल है, लेकिन डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी में क्या है? ये एबनॉर्मल होता है, ठीक है। तो S3 इन सम कंडीशन फिजियोलॉजिकल, बट इन सम केस इट इज पैथोलॉजिकल। लेकिन मैकेनिज्म इसकी वॉल के साथ नहीं है, रैपिड रश ऑफ ब्लड की वजह से जो स्ट्राइक होती है वॉल ऑफ द वेंट्रिकल, वो हमें साउंड प्रोड्यूस करती है। आखिर में लेके S4 हार्ट साउंड। एक क्या होता है? S4, इट इज प्रोड्यूस्ड बाय एट्रियल सिस्टोल अगेंस्ट, अब देखें, अगेंस्ट रीगर्जिटेटिंग ब्लड। किसके खिलाफ? रीगर्जिटेटिंग ब्लड के खिलाफ। ये भी आसान है, देखें। इसका मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल अगर हम जहां पे देखें इसकी मैकेनिज्म, S4 फिजियोलॉजिकल है कि ऑलवेज पैथोलॉजिकल? कि ऑलवेज पैथोलॉजिकल है, ठीक है। अब इधर देखें, फॉर एग्जांपल दिस इज लेफ्ट वेंट्रिकल, ये पावरफुल चेंबर है, ठीक है। दिस इज वेंट्रिकुलर सेप्टम, ये क्या है? वेंट्रिकुलर। इस सेप्टम के ऊपर कार्डियक सेल्स होती है, क्या होती है? मायोकार्डियम सेल्स। दिस कॉल्ड मस्कुलर लेयर। विच लेयर? मस्कुलर लेयर, फिर इज कॉल्ड मायोकार्डियम। अब इधर देखिए हम प्लीज, यहाँ पे कौन सा वाल है? एओर्टिक वाल। कौन सा वाल है? एओर्टिक वाल। यहाँ पे माइट्रल वाल है, कौन सा? माइट्रल वाल। इधर देखें, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि इनको जेनेटिक मसला होते हैं, बाई बर्थ फैमिली
इसमें इस वेंट्रिकुलर सेप्टम के ऊपर जो मायोकार्डियम सेल है वो साइज में क्या हो जाती है, ज्यादा। इंक्रीज इन द साइज ऑफ एनीथिंग इज कॉल्ड हाइपरट्रोफी। तो क्या कहते हैं, हाइपरट्रोफी। अब इधर देखिए ना, ये साइज में क्या होती जा रही है, बढ़ती है, और इस वजह से जो अयोटा है, अयोटिक ओपनिंग है, वो क्या होता जा रहा है, नेरो। क्या होता जा रहा है, नेरो। और जो ल्यूमिन है इनसाइड है वेंट्रिकल की, वो भी क्या हो रहा है, नेरो, कम हो रहा है। इधर देखे, ये हाइपरट्रोफी है कि एट्रोफी, तो इस कंडीशन का नाम है हाइपरट्रोपिक। और इसने ब्लड को आगे जाने के लिए ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट किए कि नहीं, तो हाइपरट्रोपिक ऑब्स्ट्रक्टेड कार्डियोमायोपैथी, इसका नाम क्या है, हाइपरट्रोपिक ऑब्स्ट्रक्टेड कार्डियोमायोपैथी। कि हार्ट के अंदर मसल का ऐसा इशू जिसमें हाइपरट्रोफी की वजह से ब्लड की फ्लो को क्या हुई है, ऑब्स्ट्रक्शन, तो उसका नाम है हाइपरट्रोपिक ऑब्स्ट्रक्टेड कार्डियोमायोपैथी। अब इधर देखें, इस कंडीशन के अंदर आप लोगों के ख्याल में हार्ट के मसल इतने बढ़ जाते हैं कि वेंट्रिकल का जो इनसाइड है वो छोटा रह जाता है। अब इधर देखें, इस ईटीएम का काम ब्लड किसको देना है, लेकिन ब्लड का काम बिल्कुल ये नहीं है कि वापस चला जाए। वाल्व का काम ब्लड को एक डायरेक्शन में लो करना है, लेकिन अगर वाल्व से ब्लड की फ्लो वापस हो जाए, दैट शुड बी नॉर्मल। ये समझ गए कि नहीं। अब इधर